नमस्कार दोस्तों, यह डिक्टेशन 80 शब्द प्रति मिनट की गति से बोली जा रही है और डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। उपाध्यक्ष महोदय, बढ़ती जा रही जनसंख्या, शहरीकरण और पर्यावरण प्रदूषण के कारण स्वच्छ जल की कमी होती रही है। यह हमारे देश की ही समस्या नहीं अपितु विश्वव्यापी समस्या बनती जा रही है। ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि हाल ही में होने जा रहे संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में इस समस्या पर भी गंभीर विचार किया जाएगा। जैसा कि आपको मालूम ही होगा कि संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य देश, जिनमें ज़्यादातर विकासशील और विकसित देश सम्मिलित हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ में शामिल सदस्यों का मानना है कि आगामी 50 वर्षों में लोग और देश तेल की बजाय पानी के लिए युद्ध करेंगे। पैरा। श्रीमान, अभी हाल ही में जल समस्या के कारण उत्पन्न हुई स्थिति के बारे में मैं आपके समक्ष ज्वलंत उदाहरण पेश करने जा रहा हूं और कहना चाहता हूं कि इसके पहले भी आपको ये उदाहरण देखने को मिले होंगे। भारत की राजधानी दिल्ली में इस वर्ष जल संकट इतना गहरा गया है कि दिल्ली जल प्रदाय संस्थान को जल समस्या के निराकरण के लिए संभवतः पानी के समान वितरण हेतु राशनिंग व्यवस्था लागू करने पर विचार करना पड़ रहा है। यह माना जा रहा है कि राशनिंग की यह परिस्थिति पहली बार निर्मित हुई है। देश में कटौती करने का यह पहला अवसर नहीं है। हमारे राजस्थान में समय-समय पर भांति-भांति तरीके से कई बार हो चुकी है। ऐसा इसलिए होता है कि तापमान की वृद्धि के साथ ही साथ बिजली और पानी की मांग भी बढ़ती जा रही है। ऐसा इसलिए करना पड़ रहा है कि राजधानी के अंदर पानी का उत्पादन 540 एचजीडी है, जबकि मांग 725 एचजीडी है। इस हिसाब से मांग और आपूर्ति में भारी अंतर दिखाई पड़ रहा है। इस अंतर को देखते हुए हरियाणा द्वारा 50 एमजीडी पानी बराबर अनुरोध करने के बावजूद नहीं छोड़ा जा रहा है। यमुना नहर चूंकि हरियाणा, राजस्थान राज्य के कब्जे में है और दिल्ली वासियों को पानी प्राप्त करने के लिए उसके मुंह की ओर बार-बार ताकना पड़ता है। गत दिनांक यमुना बोर्ड की बैठक में निर्णय यह लिया गया था कि वह आवश्यकतानुसार यूकेसेक पानी छोड़ने को तैयार हो गया है। एक हद तक पानी देने के लिए आपसी सहमति बन गई थी, किंतु यमुना बोर्ड को पानी देने से इनकार कर दिया। पैरा। यदि हरियाणा ने यमुना का पानी नहीं छोड़ा तो दिल्ली जल प्रदाय संस्थान सर्वप्रथम वह अपने अधिकांश इलाकों में उपलब्ध पानी को समान रूप से वितरित करने का प्रयास करेगा। अगर इससे भी समस्या नहीं सुलझी तो फिर इस गहरे जल संकट से निपटने के लिए पानी की राशनिंग के अतिरिक्त और कोई रास्ता नहीं बचेगा। फिर भी कोई ना कोई हल निकलना होगा। स्टॉप। मित्रों, इस डिक्टेशन का पीडीएफ और नोट्स हमारे यूट्यूब चैनल के लिंक में टेलीग्राम की लिंक दी है। टेलीग्राम पर सारी चीजें मिल जाएगी। फोकस स्टेनो ऑफिशियल नाम से हमारा
चैनल है टेलीग्राम पर, वहां जाकर आप विजिट करिए। धन्यवाद।